श्री दुर्गा कवच। ऋषि मार्कंडेय ने पूछा, जब भी दया करके ब्रह्मा जी बोले, तभी की जो गुप्त मंत्र है संसार में है, सब शक्तियाँ जिसके अधिकार में, हर एक का जो कर सकता उपकार है, जिसे जपने से बेड़ा ही पार है। पवित्र कवच दुर्गा बलशाली का, जो हर काम पूरा करे सवाली का। सुनो मार्कंडेय, मैं समझाता हूँ, मैं नव दुर्गा के नाम बतलाता हूँ। कवच की मैं सुंदर चौपाई बना, जो अत्यंत है गुप्त देऊँ बता। नव दुर्गा का कवच ये पढ़े जो मन चितलाए, उस पे किसी प्रकार का कभी कष्ट न आए। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। पहली शैलपुत्री कहलावे, दूसरी ब्रह्मचारिणी मन भावे, तीसरी चित्रघटा सुखधाम, चौथी कूष्मांडा सुखधाम, पांचवी देवी यशखन माता, छठी कात्यायनी विख्याता, सातवीं कालरात्रि माँ माया, आठवीं महागौरी जग जाया, नौवीं सिद्धि धात्री जग जाने। नव दुर्गा के नाम बखाने, महासंकट में वन में रण में, रोग कोई उपजे निज तन में, महाविपत्ति में व्यवहार में, मान चाहे जो राज दरबार में, शक्ति कवच को सुने सुनाए, मनोकामना सिद्धि नर पाए। मुंडा है प्रेत पर वैष्णवी, गरुड़ अस्वार, बैल चढ़ी महेश्वरी, हाथ लिए हथियार, हंस सवारी वाराही की, मोर चढ़ी दुर्गा कौमारी, लक्ष्मी देवी कमल आसीना, ब्रह्मी हंस चढ़ीले वीणा, ईश्वरी सदा बैल अस्वारी, भक्तन की करती रखवारी, शंख चक्र शक्ति त्रिशूला, हल मूसल कर कमल के फूला, दैत्य नाश करने के कारण, रूप अनेक कीन है धारण, बार बार चंदन सिर नाओ, जगदम्बे के गुण को गाओ, कष्ट निवारण बलशाली माँ, दुष्ट संहारण महाकाली माँ, कोटि कोटि माता प्रणाम, पूर्ण कीजो मेरे काम, दया करो बलशालिनी, दास के कष्ट मिटाओ, चमन की रक्षा को सदा सिंह चढ़ी माँ आओ। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गा अष्ट भवानी की। अग्नि से अग्नि देवता, पूर्व दिशा में ऐन्द्री, दक्षिण में वाराही मेरी, नेत्रद्य में खड़ग धारिणी, वायु से माँ मृगवाहिनी, पश्चिम में देवी वारुणी, उत्तर में माँ कौमारी जी, ईशान में शूलधारी जी, ब्रह्माणी माता अर्श पर, माँ वैष्णवी इस फर्श पर, चामुंडा 10 दिशाओं में, हर कष्ट तुम मेरा हरो, संसार में माता मेरी रक्षा करो। सन्मुख मेरी देवी जया, पाछे तो माता विजया, अजीता खड़ी बाएं मेरे, अपराजिता दाएं मेरे, उद्योतनी माँ शिखा की, माँ उमा देवी सिर की ही, मालाधरी ललाट की, और भ्रिकुटी की माँ यशस्वनी, भ्रिकुटी के मध्य त्रिनेवा, यम घंटा दोनों नासिका, काली कपोलों की कर्ण, मोलों की माता शंकरी, नासिका में अंश अपना माँ सुगंधा तुम धरो, संसार में माता मेरी रक्षा करो। ऊपर व नीचे होठों की माँ चर्चिका अमृत कली, जीवा की माता सरस्वती, दांतों की कौमारी सती, स्कंठ की माँ चंडिका, और चित्रघंटा घंटी की, कामाक्षी माँ ठोड़ी की माँ, मंगला इस वाणी की, ग्रीवा की भद्रकाली माँ, रक्षा करे बलशाली माँ, दोनों भुजाओं की मेरे रक्षा करे धनुतारिणी, दो हाथों के सब अंगों की रक्षा करे जगतारिणी, शूलेश्वरी कुलेश्वरी महादेवी, शोक विनाशिनी, छाती स्तनों और कंधों की रक्षा करे जगवासिनी, हृदय उदर और नाभि के कटी भाग के सब अंगों की गोमेश्वरी माँ पूतना, जग जननी श्यामा रंग की, घुटनों जंघाओं की करे रक्षा वो विंध्यवासिनी, टखनों व पाँव की करे रक्षा वो शिव की दासिनी, रक्त मांस और हड्डियों से बना शरीर, आंतों और पित्तवात में भरा, अग्न और नीर, बल बुद्धि अहंकार और प्राण अपान समान, सत रज तम के गुणों में फंसी है यह जान, धार अनेकों रूप ही रक्षा करियो आन, तेरी कृपा से ही माँ चमन का है कल्याण, आयु यश और कीर्ति धन संपत्ति परिवार, ब्रह्माणी और लक्ष्मी पार्वती जगतार, विद्या दे माँ सरस्वती, सब सुखों की मूल, दुष्टों से रक्षा करो हाथ लिए त्रिशूल, भैरवी मेरी भार्या की रक्षा करो हमेश, मान राज दरबार में देवे सदा नरेश, यात्रा में दुख कोई न मेरे सिर पर आए, कवच तुम्हारा हर जगह मेरी करे सहाय, ए जग जननी कर दया इतना दो वरदान, लिखा तुम्हारा कवच यह पढ़े जो निश्चय मान, मन वांछित फल पावे,
वह मंगल मोद बसाए, कवच तुम्हारा पढ़ते ही नवनिधि कर आए। ब्रह्मा जी बोले सुनो मार्कंडेय दुर्गा कवच, मैंने तुमको सुनाया रहा आज तक था गुप्त भेद सारा, जगत की भलाई को मैंने बताया। सभी शक्तियाँ जग की करके एकत्रित मिट्टी की देह जो पहनाया। चमन जिसने श्रद्धा से इसको पढ़ा, जो सुना तो भी मुँह मांगा वरदान पाया। जो संसार में अपने मंगल को चाहे, तो हरदम यही कवच गाता चला जाए। बियाबान जंगल दिशाओं दशों में तू शक्ति की जय जय मनाता चला जा। तू जल में, तू थल में, तू अग्नि पवन में, कवच पहनकर मुस्कुराता चला जा। निडर हो विचर मन जहाँ तेरा चाहे, चमन कदम आगे बढ़ाता चला जा। तेरा मान धन धाम इससे बढ़ेगा, जो तू श्रद्धा से दुर्गा कवच को जुगाएगा। यही मंत्र यंत्र यही तंत्र तेरा, यही तेरे सर से संकट हटाए। यही भूत और प्रेत के भय का नाशक, यही कवच श्रद्धा व भक्ति बढ़ाए। इसे नित्य प्रति चमन श्रद्धा से पढ़कर जो चाहे, तो मुँह मांगा वरदान पाए। इस स्तुति के पाठ से पहले कवच पढ़े, कृपा से आदि भवानी की बल और बुद्धि बढ़े। श्रद्धा से जपता रहे जगदम्बे का नाम, सुख भोगे संसार में अंत मुक्ति सुखधाम। कृपा करो मातेश्वरी, बालक चमन नादान, तेरे दर पर आ गिरा, करो मैया कल्याण। बोल सांचे दरबार की जय। श्री दुर्गा स्तुति पाठ प्रारंभ। पहला अध्याय। वंदो गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लेखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रन कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। वंदु सनत समाज को वंदु भक्तन भेद, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश नवाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करे विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक चमन नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अग्नि में निस्दिन जरहीं, प्रभु का सिमरण कबहु न करहीं। यह स्तुति लिखी तिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मारकंडे ऋषि करे बखाना, संत सुनई लावे निज ध्याना। स्वारोपिच नामक मनवंतर में, सोरथ नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचिवन बांट्यो सभी खजाना, राजन मर्म यह वन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराशा। भटकत आयो एक बन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाही। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सुरत वहाँ बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकल पहुँचा वन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नैनन से नीर बहाए। पुर ममता अति ही दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर्मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विधना मोहे भयो विपरीता, निष्दिन रहूं विपन भयभीता। देव करोगे कबहु सहाई, काटो मोरी विपदा से राई। सोचत सोच रहे भुआला, आयो वैश्य तेहि काला। तिन राजा को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कहो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण तो बतलाए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आह भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आई जलनैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत ने घेरी। घर से धक्के खा वन में आया,
नारी ने भी दगा कमाया, संबंधी स्वजन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभागे, फिर भी मन में धीर न आवे, ममतावश हर दम कल्पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना न आए मुझे आराम। सुरथ ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममतावश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर नवाकर वचन ये सुनाए। ऋषि राज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह से बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस्व है जो, किया खाने तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उन्हें अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों यह घबराता है। हमारा यह मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों में लगा लीजिएगा। विनती उनकी मान कर मेधा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहें यह आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नरदेव गंधर्वा, ममतावश पावे दुख सर्वा। गृह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर न छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममतावश चिड़ी चोक चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोमे राजा रानी। ममता ने जग को बौराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपदा भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, मात पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति है, भक्तों की खातिर भक्ति है। महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। यह शक्ति मन भरमाती है, यह ममता में फंसाती है। यह जिस जिस पर जग में कृपा करती है, उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान है, यह उसका करती कल्याण है। यही विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालक है, यह कुल सृष्टि की पालक है। ऋषि से पूछा राजा ने, कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले, सुनो ध्यान से। मग्न निद्रा में विष्णु भगवान थे, आराम से शेष शैया पे वो असुर मधुकैटभ वहाँ प्रगटे दो। श्रवण महल से प्रभु की लेकर जन्म लगे, ब्रह्मा जी को वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मग्न मन ब्रह्मा स्तुति करें, इस योग निद्रा को त्यागो हरि। कहा शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे, तू सुख संपत्ति, तू सावित्री संध्या विश्व आधार। तू है तू पति बालक पालन व संहार, तू तेरी रचना से ही यह संसार है। किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों को अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुमरी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर का कराए। तुमरी स्तुति की न जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधुकैटभ मोहे मार नाए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। युग निद्रा के हटते ही प्रभु उखाड़े नैन, मधुकैटभ को देखकर बोले क्रोधित पैन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके न कोई, मुझसे बल अजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे, करने दैत्य संहार। पराक्रमी योद्धा लड़े वर्षों 5000। तभी देवी माँ माया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे, सुन विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु ते कौतक कर रहे, बोले इतना दो, मेरे हाथों से मरो, वचन मुझे यह दो। वचन बद्धे राक्षस जल को देख, अपार काल से बचने के लिए कह दे शब्दोच्चार। जल ही जल चहूँ और ब्रह्मा कमल विराज। मारना चाहते हो तो हमें सुनिए महाराज, वध कीजो उस जग पे, जल न जहाँ दिखाए। प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए, चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट। खोले नैन रहे दोनों के, देखत प्रभु की बात। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से।
उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला यह अध्याय चमन पाठ कारण लिखा सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नवनिधि देकर दाती कल्याण। बोल सांचे दरबार की जय। दूसरा अध्याय दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करो अध्याय, जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले तभी सुन राजन धर ध्यान, भगवती की देवी की कथा करे सबका कल्याण। दो देव असुर भयो युद्ध अपारा, महिषासुर दैतन सरदारा। योद्धा बलि इंद्र से भिड़ियो, लड़ियो वर्ष सतर्णते न फेरियो। देव सेना तब भागी भाई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्मा सब करे पुकारा, असुर राज लियो छीन हमारा। ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कही कथा भर नैनन नीरा, प्रभु देत असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवे तनि मन क्रोध बढ़ाए। नैन भय त्रदेव के लाला, मुखंते निकलियो तेज विशाला। तब त्रदेव के अंगों से निकला तेज अपार, जिनकी ज्वाला से हुआ उज्ज्वल सब संसार। सभी तेज इकजा मिल जाई, अतुल तेज बल पर्यो लखाई। ताही तेज सो प्रगटी नारी, देख देव सब भयो सुखारी। शिव के तेज ने मुख उपजायो, धर्म तेज ने केश बनाए। विष्णु तेज से बनी भुजाएं, कूच में चंदा तेज समाये। नासिका तेज कुबेर बनाई, अग्नि तेज त्रनेया समाई। ब्रह्म तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए। तेज प्रजापति दांत उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए। सब देवन जब तेज मिलाया, शिवा ने दुर्गा नाम धराया। अट्टहास कर गर्जी तब दुर्गा आदि भवानी, सब देवन ने शक्ति यह माता करके मानी। शुंभ ने त्रिशूल चक्र विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वर्ण से लीना। धनुष बाण तरकश वायु ने भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया। सूर्य ने सब रोम किए रोशन माता के, वज्र दिया इंद्र ने हाथ में जगदाता के। ऐरावत की घंटी इंद्र ने दे डारी, सिंह हिमालय ने दीना करने को सवारी। काल ने अपना खड़ग दिया फिर शीस नवाई, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाई। विश्वकर्मा ने अद्भुत एक परसा दे दीना, शेषनाग ने छत्र माता को भेंट कीना। वस्त्र आभूषण नाना भांति देवन पहराए, रत्न जड़ित मैया के सिर पर मुकुट सुहाए। आदि भवानी ने सुनी देवन विनय पुकार, असुरों के संहार को हुई सिंह असवार। रणचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल तभी कीनी जय जयकार। चली सिंह चढ़ दुर्गा भवानी, देव सेना को साथ लिए अब सब हथियार सजाए। रण के अति भयानक रूप किए, महिषासुर राक्षस ने जब यह समाचार पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रणभूमि में आया। दोनों दल जब हुए सामने रणभूमि में लड़ने लगे, क्रोधित हो रणचंडी चली, लाशों पे लाशें पड़ने लगी। भगवती का यह रूप देख असुरों के दिल थे कांप रहे, लड़ने से घबराते थे, कुछ भाग गए कुछ हाँफ रहे। असुर के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए, देख के दल महिषासुर का व्याकुल वो देवता घबराए। रणचंडी ने दशों दिशाओं में वो हाथ फैलाए थे, युद्ध भूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए थे। देवी सेना भाग उठी रह गई, अकेली दुर्गा ही महिषासुर सेना के सहित ललकारता आगे बढ़ा। तभी उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रण भूमि में लंबे सांस लिए, श्वास श्वास में अम्बा जी ने लाखों जीगढ़ प्रकट किए। बलशाली गढ़ बड़े वो आगे सजे, सभी हथियारों से गूंज उठा आकाश, तभी माता के जय जयकारों से। पृथ्वी पर असुरों के लहू की लाल नदी में बहती थी, बच नहीं सकता दैत्य कोई, ललकार के देवी कहती थी। लकड़ी के ढेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती है, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य मिटाती जाती है। सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों का संहार किया, पुष्प देवों ने बरसाए माता का जय जयकार किया। चमन जो श्रद्धा प्रेम से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वह रहेगा बचता, मनवांछित फल पावेगा। हुआ समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। चमन भवानी की दया सुख संपत्ति घर आए। कुल सांचे दरबार की जय। तीसरा अध्याय।
चक्षु ने सेना का सुना जभी संहार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की अब कथा। महायोद्धा चक्षुर था, अभिमान में गर्जता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था, मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी। कई तीर देवी चलाए तभी, जब तीर तीरों से टकराते थे तो दिल शूरवीरों के घबराते थे। तभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बल माँ का घबरा गया, खड़ग हाथ ले लड़ने को आ गया। किया वार गर्दन पे तब शेर की, बड़े वेग से खड़ग मारी तभी। भुजा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े हुई लाख हो। असुर ने चलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को, वह फूल सी लगा कांपने। देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर, माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जब भी लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्रकाली तभी क्रोध कर असुर दल को सेनापति मार कर चली। काली के रूप को धार कर गजती खड़ग को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई, पवन रूप हलचल मचाती हुई, असुर दल जमी को सुलाती हुई, लहू की वह नदियाँ बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया तभी रूप भैंसे का धार। गर्ज उसकी सुनकर लगे भागने गढ़, कई भागतों को असुर ने सहारा। खुरोक से दबाकर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ से कईयों को मारा। जमी आसमां को गर्ज से हिलाया, पहाड़ों को सींगों से उसने उखाड़ा। श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गढ़ हाहाकार। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मार किलकार आई। लिए शंख चक्र गदा पद्म, हाथों में त्रिशूल पर साले तलवार आई। किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण, वह दैत्यों का करने थी संहार आई। लिया बांध भैंसे को निज पाश में झट, असुर ने वो भैंसे की देह पलटाई। बना शेर सन्मुख लगा गरजने वो, तो चंडी ने हाथों में परसा उठाया। लगी काटने दैत्य के सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप नर बन के आया। जो नर रूप की माँ ने गर्दन उड़ाई, तो गज रूप धारण किया बिलबिलाया। लगा खींचने शेर को सूंड से जब, तो दुर्गा ने सूंड को काट गिराया। कपट माया का दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बन के उपद्रव मचाने। तभी क्रोधित होकर जगत माँ चंडी लगी नेत्रों से अग्नि बरसाने। धमकते हुए मुख से प्रगटी ज्वाला, लगी अब असुर को ठिकाने लगाने। उछल भैंसे की पीठ पर जा चढ़ी वह, लगी पाँवों से उसकी देह को दबाने। दिया काट सर भैंसे का खड़ग से जब, तो आधा ही तन असुर का बाहर आया। तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर महादुष्ट का शीस धड़ से उड़ाया। चली क्रोध से मैया ललकारती तब, किया पल में दैत्यों का सारा सफाया। चमन पुष्प देवों ने मिलकर गाए, अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में महिषासुर का संहार। चमन पड़े जो प्रेम से, मिटते कष्ट अपार। बोल सांचे दरबार की जय।